अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मेरे पास रिव्यू आई है 1KD है, 2020 मॉडल है। और कस्टमर का ये कहना है कि ये गाड़ी जो है चलते चलते 120 की स्पीड पे बंद हुई है और उसके बाद दोबारा जो है गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई और गाड़ी ने बैक साइड पे ब्लैक स्मोक लगाया है। सबसे पहले क्योंकि हमने चेक किया है तो बैटरी इसकी बहुत ज़्यादा डाउन थी और बैटरी के साथ टू चैन किया और ये मल्टीमीटर के अंदर आप चेक कर सकते हैं कि 12 वोल्ट पूरे आ रहे हैं। और अभी हम सलफ लगाएंगे कि आया कि बैटरी के अंदर ही तो मसला तो नहीं है। सबसे पहले हम कंफर्म करेंगे कि बैटरी के अंदर तो नहीं मसला। अभी गाड़ी जो है हमने डबल बैटरी लगाई है ओके वाली, लेकिन गाड़ी का इंजन जो है वो बहुत ज़्यादा लोड ले रहा है, जिसकी वजह से ये बैटरी को 7 पॉइंट कुछ पे ले वोल्ट पे लेके चला जाता है। तो अब 1 बाई 1 चेक करेंगे, ठीक है। और इंजन के अंदर हम चेक करेंगे कि आया कि कोई डीटीसी है या नहीं है, क्योंकि डीटीसी अगर हुआ तो इसके मुताबिक हम काम करेंगे। आप चेक कर सकते हैं इस स्कैनर के अंदर कोई डीटीसी नहीं आ रहा और उसके बाद अगर डीटीसी आता तो इसके मुताबिक हम काम करते। तो बैटरी भी हमारी एक किस्म की ओके हो गई है और डीटीसी भी नहीं आ रहा और इसको आप 1 बाई 1 चीज़ें डायग्नोस करेंगे कि किस चीज़ के अंदर प्रॉब्लम है। तो गाड़ी जब सलफ हम लगाते हैं तो गाड़ी बहुत ज़्यादा एक जगह पे सलफ अटक जाता है, फिर उसके बाद 2 चक्कर घूमता है फिर अटक जाता है। इस तरह की कोई सिचुएशन लग रही है गाड़ी के अंदर। तो हम सबसे पहले चेक करेंगे क्योंकि डीटीसी भी नहीं है और 1 बाई 1 चीज़ें हम चेक करेंगे। ये 1KD है, 2020 मॉडल है। तो ये गाड़ी बंद होके हमारे पास आई है। तो डीजल है, थोड़ा सा डिग्नोस करना बहुत मुश्किल हो जाता है, इस पे थोड़ा सा टाइम भी लगता है। तो इसकी वजह से थोड़ा सा हमें डिग्नोस करने में टाइम लगता है। सबसे पहले हम फ्यूल फ़िल्टर भी चेक करेंगे। बैटरी हमने चेक कर लिया, फ्यूल फ़िल्टर बहुत ज़्यादा चौक है और फ्यूल फ़िल्टर के अंदर से कोई एयर तो गाड़ी नहीं ले रही। ये हमने चेक करनी है कि प्रॉपर फिट था या नहीं था। ये बिल्कुल ओके है, लेकिन फ्यूल फ़िल्टर बहुत ज़्यादा चौक है। तो इसको हम फ्यूल फ़िल्टर को बिल्कुल डिस्कनेक्ट करके उसके बाद डब्बे के अंदर डीजल डाल के साथ ही पंप वाली लाइन जो है इस डब्बे के अंदर करके दोबारा हम सेल्फ लगाएंगे। आया कि पीछे फ़िल्टर टैंकी वाला चौक हो तो उसकी वजह से भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। लेकिन इसके बावजूद भी हमने सेल्फ लगाया गाड़ी फिर भी स्टार्ट नहीं हुई। तो अभी आप चेक कर सकते हैं। फिर उसके बाद नहीं स्टार्ट हुई तो उसके बाद जो है हम इसका इंटरकूलर खोलेंगे। इंटरकूलर खोल के नीचे वो नोज़ल की वायरिंग चेक करेंगे, आया कि कोई नोज़ल की वायरिंग डैमेज है इस तरह तो नहीं है। और दूसरा ये है कि टाइमिंग चैन चल चल लगाइया। जैसा कि अभी आप हम इंजन खोलने लगे। ये थ्रॉटल हम सबसे पहले रिमूव करेंगे, थ्रॉटल और इनटेक और एग्जॉस्ट। ये हमारा दोनों उस्ताद लगी हुई हैं, गनी उस्ताद राइट साइड पे, लेफ़्ट साइड पे अमर उस्ताद। तो ये सबसे पहले हम हेड खोल के चेक करेंगे। हमें जो मसला लग रहा है इसके इंजन के अंदर ही प्रॉब्लम लग रही है। हेड की सारी चीज़ें साइड से अलहदा कर दी हैं और हेड के जो है एल्की वाले जो है रेचर जो बोल्ट है वो हम उनको जो है खोल रहे हैं। अब आप हेड को ऊपर उठा रहे हैं और चेक करते हैं कि आया कि हेड के अंदर कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, क्योंकि हमने गाड़ी वाले को हमने एस्टिमेट हेड का दिए हुए है। अब चेक करेंगे कि हेड के नीचे कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। ये हेड हमने उतार दी है और नीचे सबसे पहले जो हेड गैस्केट है उसको हम चेक करेंगे। हेड गैस्केट बिल्कुल इसका ओके है। और उसके बाद ये 4 नंबर चेक करें, ऊपर आयल आया हुआ है और एक नंबर क्लीन है, दूसरे नंबर थोड़ा सा डाउन है पिस्टन। जो ये पिस्टन है ये बहुत ज़्यादा डाउन है, इसको डाउन नहीं होना चाहिए, इसको हेड के बराबर होना चाहिए। और तीसरे नंबर वाला जो पिस्टन है वो भी इसका डाउन है। ये आप चेक कर सकते हैं, ये डाउन है। हम उंगली इसको लगा रहे हैं लेकिन ये डाउन है बहुत ज़्यादा।
और दूसरे वाला भी थोड़ा सा डाउन है, माइनर सा, लेकिन दूसरे वाला ज़्यादा डाउन है और तीसरे वाला जो है माइनर सा डाउन है। दूसरे और तीसरे पिस्टन को हम चेक कर रहे हैं। उसके बाद हम जो है पहले और चौथे पिस्टन को ऊपर करके चेक करेंगे कि उनके अंदर भी वो भी डाउन है या वो दोनों बराबर है। ये पूरा हमने इंजन इसका जो है हेड उतार लिए। तो ये डाउन जो पिस्टन था उसके नीचे यही मसला निकला था। तो ये जो रिंग होती है उस रिंग का मसला आया था। ये नीचे अंदर टूटी हुई है रिंग, आप चेक कर सकते हैं। सॉरी, पीस टूटी रगड़ खा गई है, जिसकी वजह से वो ज़रे ज़रे जो है एक साइड से निकल रहे हैं, जिसकी वजह से पिस्टन को ठोकर लगी है। जब पिस्टन के ऊपर डीजल पानी गया है तो पिस्टन ने कंप्रेस किया, और कंप्रेस जब नहीं हुआ तो नीचे जो पीस है उसको उसने कुचल दी है। तो अभी ये आप चेक कर सकते हैं 2 और 3 नंबर सिलेंडर के अंदर इस तरह इसकी पीस के हालात हैं, ये सामने आप चेक कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेनर बिल्कुल ओके है। एक तो वजूहात इसकी पानी वाली लग रही है। आप इसके स्ट्रेनर के नीचे इसके सम के अंदर आप चेक कर सकते हैं कितने इसके ज़रात हैं। ये पीसों के छोटे छोटे ज़रात, ये देखें आधी पीस जो है ये चैम्बर के अंदर ही टूटी हुई है। ये आप चेक कर सकते हैं चैम्बर के हालात, जिसके अंदर ऑयल पैन जिसको बोलते हैं। और ये पीस है, 2 पीसें तो मुकम्मल तबाह हो गई हैं, लेकिन जो दूसरी पीसें हैं उनको भी रगड़ लग चुकी है। जैसे कि आप पिस्टन के ऊपर चेक कर सकते हैं कि ये रिंगों को भी प्रॉपर लुब्रिकेंट ऑयल नहीं मिला, तो जिसकी वजह से रिंगों को भी रगड़ लग गई है। ये 1 बाय 1 हम पिस्टन निकाले हैं। पहला पिस्टन हमने निकाला है, इसके आप ठीक है। उसके बाद पहले पिस्टन की हमने पीस चेक की है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये मुकम्मल रगड़ लग चुकी है इसके पीस को, ये आप चेक कर सकते हैं। ऑयल इसका लुब्रिकेंट नहीं हुआ 1 नंबर के ऊपर। और ये ऑयल किस वजह से नहीं हुआ कि जो आखिर 4 नंबर जो 1 नंबर जो रिंग है उसके अंदर ये कचरा चला गया है। रिंग जब इसकी कट हुई है तो उसकी वजह से इसके अंदर क्रैंक के अंदर कचरा चला गया है। क्रैंक के अंदर कचरा गया है तो पूरी रिंगों को ऑयल नहीं मिला, जिसकी वजह से इंजन सीज हुआ है। अब ये 4 नंबर हम पिस्टन निकाल रहे हैं, आप चेक कर सकते हैं। इस पिस्टन के भी हालात जो है वो बहुत ज़्यादा नाजुक ही है। ये मतलब कि ये इंजन मुकम्मल तबाह हो गया है, ये दोबारा इंजन रिपेयर नहीं हो सकता, क्योंकि एक तो इसकी क्रैंक बिल्कुल बैठ गई है, बिल्कुल उसके अंदर ज़्यादा प्ले आ गई है, और एक इसके कनेक्टर रॉड भी टेढ़े हो गए 2 और 3 नंबर पे। अब ये हम 3 नंबर 3 नंबर निकाल रहे हैं। ये पीस इसके अंदर भी हालात आप चेक कर सकते हैं कि ये किस तरह पीस हुई है, ये साइड पे आई हुई है। ये जो पतरी लग रही है ये वो पीस के हालात है, ये इसने इतने पीस के हालात ख़राब कर दिए हैं। ये आप चेक कर सकते हैं ब्लैक हुई हुई है पूरी पीस, ऑयल पूरा लुब्रिकेंट नहीं हुआ जिसकी वजह से। अब ये 3 नंबर भी पिस्टन है, इसके भी पीस के हालात आप चेक कर सकते हैं। ये तो बिल्कुल साथ चिपकी हुई है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये आसानी से साइड पे हो जाती है, लेकिन इसको ज़्यादा रगड़ लगी है, जिसकी वजह से ये अब बिल्कुल इस कनेक्टिंग रॉड के साथ चिपक गई है। ये आप क्रैंक के हालात चेक कर सकते हैं कि क्या इसके हालात हुए हैं। तो जो भी भाई इन गाड़ियाँ जिन भाइयों ने रखी हुई हैं उनके अंदर ऑयल फ़िल्टर जो है वो लाजमन जेन्युइन डाला करें। ये ऑयल फ़िल्टर की वजह से और डीज़ल के अंदर पानी की वजह से 2 वजूहात इसकी सीज़ होने की निकली हैं। एक ऑयल फ़िल्टर के अंदर जो सुराख होल होते हैं वो बहुत छोटे थे और जेन्युइन के अंदर बड़े होते हैं, और दूसरा डीज़ल के अंदर पानी था, जिसकी वजह से ऊपर कनेक्टिंग रॉड इसके टेढ़े हो गए हैं। वो पानी कंप्रेस नहीं हुआ, जिसकी वजह से वो उसने नीचे कनेक्टिंग रॉड, ये सामने आप चेक कर सकते हैं, ये 4 नंबर कनेक्टिंग रॉड टेढ़ा था। अब हमने काबली इंजन इसका मंगवाया और मंगवा के दोबारा गाड़ी के अंदर हम
फिर न्यू इंजन इंस्टॉल कर रहे हैं, क्योंकि पुराना इंजन जो है वो रिपेयर नहीं हो सकता था, उसकी बहुत ज़्यादा चीज़ें डालनी पड़ती थी और ज़्यादा कास्ट थी उसकी। इसकी वजह से हम न्यू इंजन डाल रहे हैं। तो बराए करम जेन्युइन ऑयल फ़िल्टर यूज़ किया करें। जेन्युइन ऑयल नहीं फ़िल्टर यूज़ करेंगे तो ये इस तरह आपकी गाड़ी का इंजन सीज हो सकता है। ये मैकेनिक उस्ताद इंजन को प्रॉपर फिट कर रहे हैं, क्योंकि इसके पीछे का टार्क कन्वर्टर है। टार्क कन्वर्टर को बिठाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से ये हम प्रॉपर 3-4 बंदे लगी हुई हैं उसको बिठाने के लिए, क्योंकि ये आराम से बैठता है। ज़ोर ज़बरदस्ती से अगर बिठाएंगे तो टार्क कन्वर्टर को भी नुकसान पहुंच सकता है, फिर आपको टार्क कन्वर्टर भी चेंज करना पड़ता है। या जिसके ऊपर ऑटो के अंदर टार्क कन्वर्टर होता है और मैनुअल के अंदर फ्राई व्हील होता है, तो वो फ्राई व्हील जो है वो भी प्रॉपर अपनी जगह पे ना बैठे तो क्लच प्लेट के अंदर जो प्रॉपर एक होल जो होता है जिसका गियर अंदर। जी माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं जी, जो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी 2018 मॉडल है 1KD, जो इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था, अभी आप दोस्तों के सामने आप चेक कर सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है। ठीक है, अब गाड़ी के अंदर हमारा डिagnostic के अंदर तो टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगा है, क्योंकि ये डीजल गाड़ी है, जिसकी वजह से डीजल गाड़ी की डिagnostic करना थोड़ा सा मुश्किल है। अभी माशाल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। हमने इसका जो है इंजन चेंज किया है। इंजन वैसे तो हम रिपेयर करते हैं, लेकिन रिपेयर के काबिल नहीं था, जिसकी वजह से हमने इंजन इसके अंदर जो है वो काबली डाला है। तो गाड़ी माशाल्लाह स्टार्ट हो गई है। अब इंजन के अंदर किस चीज़ का मसला था जिसकी वजह से इंजन सीज हुआ? इस इंजन के अंदर दो हमें फॉल्ट मिले। एक इसके डीजल जो है, डीजल के अंदर पानी था, एक वो फॉल्ट था, लेकिन पानी इतना ज़्यादा नहीं था, कम था। और दूसरा इसका जो ऑयल फिल्टर इसका जो लगा हुआ है, उसके अंदर जो एलिमेंट लगा होता है उसके अंदर एक सुराख छोटे छोटे होते हैं, और जो जेन्युइन फिल्टर होता है उसके अंदर थोड़ा सा बड़े सुराख होते हैं, और जो मतलब कि कंपनी ब्रांड नहीं होता, लोकल फिल्टर होता है ऑयल फिल्टर, उसके अंदर छोटे सुराख थे। गाड़ी कस्टमर का भी यही कहना था कि गाड़ी में 120 की स्पीड पे जा रहा था, तो 120 पे ही गाड़ी बंद हो गई है। ठीक है, उसके बाद दोबारा गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई है। तो वो जो फिल्टर था, फिल्टर के अंदर जो उसके सुराख थे वो बहुत बारीक थे, छोटे थे, और जो जेन्युइन फिल्टर के हैं वो सुराख बड़े होते हैं। तो जब हाई स्पीड पे ऑयल प्रेशर होता है तो गाड़ी को ऑयल प्रेशर ज़्यादा चाहिए होता है, तो उसको ऑयल प्रेशर नहीं मिला, जिसकी वजह से पूरी क्रैंक के ऊपर डाट आ गए। मतलब क्रैंक के अंदर जो कनेक्टिंग रॉड होता है, कनेक्टर दोनों के कनेक्टिंग रॉड भी टेढ़े हो गए। 3 और 4 के अंदर 3 और 4 जो है सिलेंडर है उसके ऊपर कनेक्टेड रॉड भी उसके जो है टेढ़े हो गए। और दूसरा ये बात है कि जो कनेक्टेड रॉड के नीचे जो पीसें लगी होती हैं चारों इसकी कनेक्टेड रॉड के नीचे, वो पीसों को जो है वो रगड़ लग गई है, क्योंकि ऑयल उनके सही लुब्रिकेट नहीं हुआ, जिसकी वजह से वो पीसों को रगड़ लग गई। जब रगड़ लगी है तो वो पीस, एक जिसको ज़्यादा रगड़ लगी है वो पीस क्रैंक के जो सुराख होता है जिसके अंदर ऑयल आता है, उस सुराख को उसने बंद कर दिया, और दूसरी चारों पीसों को जो है ना उसने ऑयल सप्लाई नहीं दी। उसकी वजह से चारों सिलेंडर के जो पीसें हैं वो 2 की तो बिल्कुल डेड हो गई थी, और जो 2 सिलेंडर की थी वो पीसें बिल्कुल कट हो चुकी थी, और क्रैंक को जो है ना उसने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है।
चारों पीसों ने, जो चारों कनेक्टर राड के पीसे हैं, उन्होंने क्रैंक को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। फिर हम खरादी के पास लेकर गए, खरादी ने उसको टूल के साथ चेक किया तो खरादी ने कहा कि ये क्रैंक जो है ये रिपेयर नहीं हो सकती, तो इसको आप क्रैंक को चेंज करना पड़ेगा। तो फिर क्रैंक की प्राइस ली, वो थोड़ा सा ज़्यादा कास्ट थी, तो इसकी वजह से फिर हमने जो है इसकी पूरा इंजन ही चेंज किया। तो लिहाजा जो भी फ़िल्टर यूज़ किया करें, जेन्युइन फ़िल्टर यूज़ किया करें। अगर 300 का मिल रहा है तो बड़ी बात है, कंपनी से 1500 का मिलेगा। तो जेन्युइन फ़िल्टर और जेन्युइन ऑयल यूज़ किया करें, तो उसकी वजह से आप इस फॉल्ट से बच सकते हैं। तो अब आपको चेक करवाते हैं कि इसके स्कैनर के अंदर कोई गाड़ी के अंदर कोड है या नहीं है। ये इंजन DTC इंजन कंट्रोल है, इसके अंदर हम चेक करेंगे कि आया कि इसके अंदर 0 DTC है, और इसकी नोज़लों की रीडिंग चेक करेंगे कि नोज़लों की रीडिंग क्या आ रही है, DTC एनालाइज। और इसके बाद हम डेटा लिस्ट के अंदर जाएंगे, क्योंकि कोड तो है ही नहीं। डेटा लिस्ट के अंदर नोज़ल की रीडिंग सिर्फ चेक कर लेंगे कि नोज़लें अभी ठीक काम कर रही हैं या नहीं कर रही। ठीक है, हमने इसका डीजल भी चेंज कर दिया, और इंजन तो पहले ही चेंज हुआ है क्योंकि सीज़ हो गया था, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आई थी। नोज़लों की सिर्फ रीडिंग हम चेक करते हैं। ये नोज़लों की रीडिंग है, नोज़लों की रीडिंग जो है बिल्कुल ओके हो गई है। 1 2 3 4, ये नोज़लों की रीडिंग बिल्कुल ओके है। तो गाड़ी माशाल्लाह ओके हो गई है। आपको चेक करवाते हैं कि इंजन इसके साउंड कैसा है, बिल्कुल ओके है ये क्या। माशाल्लाह इंजन ओके हो गया है। आप चेक कर सकते हैं इंजन की कैसी साउंड है, बिल्कुल साउंड प्रूफ है। D4 इंजन है। ये सामने जापानी इंजन हमने डाला है, माशाल्लाह गाड़ी ओके हो गई है। जो भी दोस्त मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, दोस्तों के साथ शेयर किया करें, लाइक्स किया करें, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि आने वाली वीडियो जो है आप दोस्तों तक पहुँच सके।